अभी जो गाइस मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ वो छोटा वाला जगह जिसपे हम एक वीडियो भी बना चुका है। मतलब इतना छोटा है मशीन जाने का, इतना छोटा है आधा चेन तो मतलब आधा चेन निकल जाता है वो छोटा वाला जगह जाने का टाइम पे। तो वो जगह भी आप लोग को दिखाता हूँ मैं। बने रहिए। भैया भाई जो है साफ कर रहा है, रास्ता को क्लीन कर रहा है। अभी मैं दिखाऊँगा आप लोगों को। ये वही जगह है, यहाँ पे ही मतलब यहाँ पे एक मशीन यहाँ पे ये जो चला रहा है ये इसी भाई का मतलब स्लाइड हो रहा था, ऊपर से पत्थर गिरा था और वो मशीन वहाँ पे दो पड़ा है। उधर में एक पहले स्लाइड हो रहा है इधर से, मैं आने से पहले। तो मैं आने के बाद एक मशीन यहाँ पे था, रास्ता क्लियर करने का था, मैं ऊपर से पत्थर आया था। तो अभी और मैं वही जगह दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। वीडियो लास्ट तक बने रहिए, दिखाते हैं कितना चेन निकल जाता है। देख पा रहे हो सामने में जो छोटा वाला जगह दिख रहा है वही है। और इस साइड में भी पूरा छोटा है, देखो जगह ही नहीं है जाने का, मशीन जाने का, इतना छोटा है। और इधर में तो पूरा खाई है। और देख पा रहे हो चेन कहाँ गया है, लटका हुआ है। अभी तो इतना नहीं है, और थोड़ा आगे जाएगा तो और ज़्यादा लटका हुआ मिलेगा। बहुत ज़्यादा डेंजर है गाइस, क्या करेगा, काम करना पड़ता है। देख पा रहे हो ओ भाई साहब, वो देखो। मतलब अभी क्रॉस होने होते हैं पूरा, और इस तरफ काउंटर वेट लगवा जाता है। देखो वो देखो पूरा लग जाता है। वो देखो चैन देखो कहाँ जा रहा है। चैन देखो आधा निकल गया, वो देखो आधा निकल गया, आधा चेन निकल गया गाइस की आग। आधा चेन निकल गया, मतलब उस तरफ लग जाता है पूरा। देखो भाई कितना रिक्स है। देखो आधा चेन, देखो भाई साहब आधा चेन निकल जाता है, खतरनाक यार। ऐसा जगह में हम लोग को काम करना पड़ता है मशीन चलाने वालों को। तो कौन कौन ये वीडियो मशीन चलाने वाला देख रहा है गाइस, शेयर करो दूसरा भाई के साथ, दूसरा ऑपरेटर भाई के साथ शेयर करो। मिलते हैं और अगले एक नए वीडियो पर। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना ना, और पेज को फॉलो कर देना। यूट्यूब पे देख रहा है तो यूट्यूब को सब्सक्राइब कर देना भाई लोग, ठीक है।